हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल। बढ़िया ही होंगे। तो स्वागत करता हूँ आपका एक और नए ब्लॉग में। आज मैं आपको एक बहुत ही ख़ास चीज़ दिखाने ले जा रहा हूँ और आप देखिए क्या है ये ख़ास चीज़। देखिए अब हम पहुँच चुके हैं अपने जहाँ पे हमें पहुँचना था। और ये देखिए ये है वो स्पेशल चीज़ जो मैं आपको दिखाना चाहता था, एक एरोप्लेन। तो ये कोई नॉर्मल एरोप्लेन नहीं है, ये एक रेस्टोरेंट है जिसका नाम है एरोडाइन रेस्टोरेंट, जो देहरादून में खुला है अभी। और आज हम आपको यहीं इसी के सैर कराएंगे। क्या पहले मैं दिखा देता हूँ आपको इसके चारों तरफ का नज़ारा। और चलिए चलते हैं इसके अंदर, देखते हैं क्या क्या चीज़ें हैं यहाँ पे। ये है इसका मेन एंट्री गेट, चलते हैं क्या क्या है यहाँ पे दिखाता हूँ आपको। ये एक रियल का एरोप्लेन था जो कि इनके ओनर ने इसको बेंगलोर से ख़रीदा है बोली में। और पिछले 1 डेढ़ साल से ये रेस्टोरेंट तैयार हो रहा था, अब जा कर के 6 तारीख को इसका इनाग्रेशन हुआ है। और बहुत ही प्यारा लग रहा है देखने में, बिल्कुल। कलर वगैरह भी काफ़ी नया पेंट किया है इसमें, बहुत ही प्यारा लग रहा है ये देखने में। तो चलिए चलते हैं प्लेन के आगे के हिस्से की तरफ, देखते हैं आगे के हिस्से की तरफ क्या है। इसका टायर देख लेते हैं एक बार, टायर कैसा होता है। पता नहीं इन्होंने चेंज कराया है या ओरिजिनल टायर है ये प्लेन का। देखते हैं चलो। चमक तो बहुत रहा है जैसे इस पर पेंट किया हो नया नया। ऊपर देखते हैं इसको, पत्थर का लग रहा है भाई बिल्कुल। चलो आगे की तरफ चलते हैं, देखते हैं इसका जो कॉकपिट है जहाँ पे पायलट साहब डरेमार साहब बैठते हैं, उस तरफ चल करके देखते हैं कैसा लग रहा है। और ये हम आ गए हैं प्लेन के आगे की तरफ, और ये है जहाँ पे प्लेन का ड्राइवर बैठता है, मतलब पायलट। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में, और नया कंसेप्ट है ये। उत्तराखंड का पहला है। देहरादून से हरिद्वार की तरफ, हरिद्वार रोड की तरफ आप चलेंगे तो मोहकमपुर फाटक पार करते ही ये है वहाँ। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल मेरा सफ़रनामा में, जिसमें हम आपको लेकर के आए हैं आज एरोडाइन रेस्टोरेंट की सैर कराने। तो मैं हूं अभी प्लेन के विंग्स पे खड़ा हुआ। आप देख सकते हैं कितना मस्त नज़ारा है यहाँ से। मैं दिखाता हूँ आपको, प्लेन के विंग्स पे मैं खड़ा हुआ हूँ। मैं चारों तरफ से दिखाता हूँ आपको। ये देखिए ये प्लेन का विंग है, इस पर मैं खड़ा हुआ हूँ। और मेरे पीछे है प्लेन, आपको दिखेगा। ये देखिए, अभी हम आपको इसके अंदर भी लेकर के चलेंगे और दिखाएंगे कि अंदर से ये कैसा है और क्या क्या फैसिलिटीज़ इसके अंदर अवेलेबल हैं, क्या क्या आप यहाँ पे आकर के कर सकते हैं। अंदर सारी चीज़ें आपको दिखाएंगे। तो बस इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। जो भी भाई देख रहा है वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और इस चैनल को सपोर्ट करें, ताकि हम ऐसे ही आपको नई नई वीडियोज़, नई नई चीज़ें आपको दिखाते रहें। धन्यवाद। तो सीधे चलते हैं अब एरोप्लेन के अंदर। अंदर इसमें गेम्स वगैरह भी बनाया हुआ है ना कॉकपिट में। 90 है। नहीं, ये सर। तो उसका क्या कुछ अलग से चार्जेस है? सर वो पता नहीं अभी ओपन हुआ है या नहीं, अच्छा, बंद अभी हो ओपन गया था नहीं हुआ है। इनिशिएट में। योर गुड नेम? दीपक, दीपक मौर्य। सर सिंगल है ना? हाँ जी, देखने आया था पहले, मैंने कहा देखते हैं चल के कैसा है, कैसा रेस्पॉन्स है अभी। ये जो आपने विंग्स पे बनाया हुआ है बैठने के लिए, इसके क्या एडवांस बुकिंग होती है? अभी तो सर वहाँ पे मतलब अगर आपको वहाँ पे जाना है तो जाने देंगे। अभी तो वहाँ पे सीटिंग लगी हुई है। अच्छा, सीटिंग अभी मतलब स्टार्ट नहीं हुआ है? जी सर, वहाँ पे नहीं हुआ। तो मैं अभी ऊपर आपसे कटवा दूँगी मशीन। चलिए ठीक है, थैंक यू। तो भाई लोग अभी हम पहुंच चुके हैं एयरक्राफ्ट की एंट्री पर। तो ये देखिए बिल्कुल ओरिजिनल जो असली का एयरप्लेन होता है उसकी एंट्री होती है, उसी तरीके का ये एंट्री गेट बनाया गया है यहाँ पे। और ये गेट पर बिल्कुल असली एरोप्लेन की तरह पे एयर होस्टेसेस खड़ी हुई हैं।
आप इनके साथ सेल्फी वगैरह भी खींच सकते हैं। काफ़ी सुंदर सुंदर एयर होस्टेस हैं यहाँ पे, जो आपको रिसीव करने के लिए यहाँ पे खड़ी होंगी। और ये देखिए आप अंदर का डाइनिंग कितना सुंदर बनाया हुआ है, काफ़ी अच्छा है। यहाँ पे करीब 70 लोगों की सीटिंग कैपेसिटी है। और चेयर्स का कलर देखिए कितना प्यारा कलर है चेयर का, और काफ़ी अच्छा है। इस बहुत ही स्पेशियस है, ऐसा नहीं है कि बहुत ही ज़्यादा कंजेस्टेड है, काफ़ी स्पेशियस है। आप आराम से अपनी फैमिली के साथ और अपने दोस्तों के साथ यहाँ पर आ सकते हैं। थोड़ा सा आप ओवरव्यू देखिए इसका रेस्टोरेंट का। बाहर की तरफ आपको दिखाऊंगा मैं अभी। ये पीछे इनका किचन की एंट्री है, चारों तरफ से आप देख सकते हैं किस तरीके से इन्होंने बनाया हुआ है बैठने का एरिया। तो भाई ये है इनका बोर्डिंग पास, आप देख सकते हैं। ये है मेन्यू। सही लग रहा है। अभी हम लोग प्लेन के अंदर आ चुके हैं। तो भाई मेरा ऑर्डर आ चुका है यहाँ पर। ये है मुंबई की भेल पूरी। बहुत अच्छी बात है। चलो तुम मिलता हूँ आपको खाने के बाद। तो भाई अब हम लोग आ चुके हैं एरोप्लेन के कॉकपिट में। तो ये देखिए यहाँ पे पायलट बैठ के प्लेन उड़ाता है, बट फ़िलहाल इसके अंदर एक गेमिंग जोन बनाया जा रहा है बच्चों के लिए। तो सेटअप अभी रेडी है, पर इनको अभी इनका पायलट नहीं मिला है। जो मैंने इनसे पूछा बताने की, अभी पायलट नहीं मिला है। तो बहुत जल्दी यहाँ पे गेमिंग जोन भी स्टार्ट हो जाएगा, तो आप गेम्स का भी मज़ा ले सकते हैं यहाँ पर बैठ कर के। काफ़ी अच्छा बनाया हुआ है, सीट्स वगैरह लगाई हुई हैं, सिस्टम इनका लग चुका है, सब कुछ रेडी है। बस कुछ ही दिनों में ये गेम्स भी स्टार्ट हो जाएंगे यहाँ पर। तो आप यहाँ पे खाने के साथ साथ गेम का भी मज़ा ले सकते हैं। एरोप्लेन के विंग्स के ऊपर, आप विंग्स के ऊपर भी आ सकते हैं। भाई लोकेशन भी तो बहुत सही है, चारों तरफ की लोकेशन आपको मैं दिखाता हूँ, और फिर विंग्स मैं आपको दिखाता हूँ। आप इसके ऊपर जा भी सकते हैं। बस अब नज़ारा देखिए आप, एरोप्लेन की छत पे चढ़ने का नज़ारा आप यहाँ से ले सकते हैं बिल्कुल। इन्होंने यहाँ पर भी सिटिंग अरेंजमेंट बनाया जाएगा, अभी बना नहीं है पर काम चल रहा है, बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। तो आप यहाँ पर भी बैठ करके खाना खाने का मज़ा ले सकते हैं। मैं आपको प्लेन का पूरा ओवरव्यू दिखाता हूँ यहाँ से, दिन से कैसा दिखाई देता है। तो ये प्लेन के बाहर इन्होंने एक छोटा एयरफोर्स का प्लेन भी बनाया हुआ है मॉडल। देखिए कितना अच्छा बनाया हुआ है, एक बहुत ही सुंदर मॉडल है। दोनों प्लेन आपको दिखाता हूँ एक साथ। ये प्लेन के जब बाहर का नज़ारा है चारों तरफ का। एक ऐसा ही प्लेन इन्होंने एक पीछे भी बनाया हुआ है, वो भी बहुत ही अच्छा लग रहा है। और बाहर से तो भाई साहब बिल्कुल रियल लग रहा है प्लेन। ये दूसरा एयरफोर्स प्लेन है, छोटा प्लेन है। दो पायलट भी बैठे हैं भाई, छोटे छोटे।